2023 में एक सर्वे किया गया जिसमें पता चला कि अमेरिका में 20% कपल एक साथ नहीं सोते हैं। इसकी वजह है पति या पत्नी में से एक का खर्राटे लेना। खर्राटे लेना बहुतों के लिए आम प्रॉब्लम होगी, लेकिन कुछ सालों से भारत में इसकी वजह से तलाक के मामले बढ़े हैं। एक्सपर्ट का कहना है कि एक सीरियस बीमारी है, इससे जान भी जा सकती है। बप्पी लहरी इसी बीमारी से पीड़ित थे। इसे ब्रीदिंग डिसऑर्डर भी कहते हैं। देश में 30 साल से ज्यादा उम्र वाले 44% पुरुष इस परेशानी से ग्रस्त हैं। समय रहते इसे कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। इसके कारण पैरालिसिस तक की समस्या हो सकती है। अगर आप भी खर्राटे लेते हैं तो एक बार डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें।